इस वीडियो में देखते हैं बिल्ली अपने शिकार में फंसाने के लिए बहुत अच्छी तकनीक लगाती है। वो मिट्टी में खड्डा खोद देती है जिसमें कुछ टाइम बाद बकरी आकर फंस जाती है। वह उसे अपने घर ले जाकर अच्छे से उसकी खाल उतारने लगती है। बाद में उसे छोटे छोटे हिस्सों में काटकर उसके ऊपर मसाला लगाकर उसे पकाने की योजना बनाती है। वह उसे पकने के लिए कुछ टाइम के लिए छोड़ देती है और अपने दोस्त हेनरी को फ़ोन लगा देती है कि आज मैंने बकरी का गोश्त बनाया है, जिससे उसका दोस्त हेनरी घर में भागा भागा आता है।